हज़ारों औषधियाँ हैं जो खाली खांसी और बलगम के लिए हैं। इतनी सारी जड़ी बूटियाँ, इतने सारे जब औषधियाँ एक साथ आप सुनते हैं, ये भी इसमें आती है काम, ये भी खांसी में काम आती है, तो कन्फ्यूजन तो होता ही है कि क्या करें, कौन सी लूँ और कौन सी छोड़ूँ। और मुझे साधकों ने पूछा, कुछ साधकों का प्रश्न था कि हमें बताओ ठीक तरह से कि जब भी कोई खांसी बलगम वाली या खुश्क या कई बार कफ हो तो आप कौन सी चीज़ प्रेफर करें, कौन सी चीज़ को आप औषधि के तौर पे लें और कौन सी ना लें। इस तरह से हमें कुछ सिस्टम, कोई सेटिंग करके दें ताकि हमें पता हो कि भाई यही खाना है। तो ज़्यादा भी खा लेने से दवाइयाँ गर्मी पड़ जाती है और कम खाओ तो फ़ायदा नहीं करती। तो मैं आपको आज बताऊँगा खांसी और बलगम और कफ आदि के लिए। पहले बात करते हैं खांसी की। खांसी दो तरह की होती है, बलगमी खांसी, एक खुश्क खांसी। बलगम वाली खांसी में बलगम बाहर आती है, कफ बाहर आता है और खांसने पे खड़ खड़ की आवाज़ आती है। तो बलगमी खांसी और खुश्क दूसरी होती है जिसमें बिल्कुल बलगम नहीं, सूख जाता है गला। अब करना क्या है, आपको काली मिर्च लेनी है। काली मिर्च के 6 या 7 दाने। कोई छोटा बच्चा है जैसे 5 साल का, 10 साल का है, तो उसको 3-4 दाने दे दो। तो ये दाने ले करके आप काली मिर्च के इनको कूट लेंगे। पीसना नहीं है, कूटना है। कूटने का मतलब होता है चकले पे दाने रखे और बेलन से थोड़ा ऐसे घुमा दिया तो वो टुकड़े टुकड़े हो गए। अब ये 6-7 दाने काली मिर्च के ले करके आपको तवे पर गाय का घी डाल लेना है। गाय का घी डाल करके, कितना घी डालना है, आधा चम्मच गाय का घी डाल के थोड़ा गर्म कर लिया आधा मिनट। फिर उसमें काली मिर्च के वो दाने डाल के उसको थोड़ा तल लिया। इतना तलना है जितने से कि थोड़ा 1-आध मिनट में वो थोड़ी लाल हो जाए और आपको लगे कि इसने थोड़ा घी चूस लिया है। तो उसके बाद आप 1-1.5 मिनट उसको तल के उसको नितार लें, अलग कर दें। और वो दाने, घी नहीं लेना है बाद में, घी जो उसमें अंदर एब्जॉर्ब कर लेगी वो बहुत है। उस दानों को आप ले करके मुँह में चूसिए। खाना खाने से अगर पहले चूसेंगे तो फिर उसके बाद घंटा भर कुछ लेना नहीं होता। इसीलिए मैं खांसी की दवाई खाना खाने के बाद बोलता हूँ लेने के लिए, ताकि आप खाना खाने के बाद आप चूसनी शुरू कर दें। फिर घंटे भर के बाद आप गर्म पानी पिए, या आप खाना खाने के घंटे बाद पानी पिए खुल के, जो जितना भी आप पानी पीते हैं उसके बाद चूसना शुरू करें। फिर घंटा 1.5 घंटा चूसते रहें। कई बार क्या होता है, हम इधर दवाई चूसते हैं, उधर से पानी पी लेते हैं, इधर से आप दवाई खाते हैं, ऊपर से खाना खाने लग जाते हैं, तब भी दवाइयाँ असर नहीं करती। तो आपको यहाँ तो खाना खाने के बाद चूसनी है और घंटा भर फिर चूसते रहना है। उसके बाद फिर गर्म पानी पीना है। और अगर नहीं कर सकते ऐसा तो आप खाना खाने के घंटे बाद ताज़ा पानी नॉर्मल पी के प्यास बुझा के फिर दवाई खाएं, ये चूसें। अगर आपको बलगमी खांसी है तो आप इसको घी के बिना सादी काली मिर्च को टुकड़े टुकड़े करके चूस लो, 6-7 दाने। और अगर आपको बलगमी खांसी है तो खुश्क चूसो काली मिर्च, और खुश्क खांसी है तो घी में तल के चूसो, तो ही लाभ करेगी, ऐसे लाभ नहीं करेगी। खुश्क खांसी वाला अगर काली मिर्च चूसेगा बिना गाय के घी में तल के तो वो उसको और ज़्यादा खुश्की कर देगी गले, ये ध्यान रखना। फिर बात करते हैं अब दवाई क्या लें जो इससे थोड़ा लाभ हो जाए, जुकाम में, कफ में, बलगम में, जल्दी से बलगम ठीक हो जाए। करना कुछ नहीं है, खांसी में भी ये काम करेगा। आपको 5 पत्ते तुलसी के लेने हैं, टुकड़े टुकड़े कर लेने हैं, उसको चकले पे रख के या इमाम दस्ता खरल में डाल के। 5 पत्ते तुलसी के नहीं मिले तो आप 1 चम्मच तुलसी का रस भी ले सकते हैं, रस मार्केट में मिल जाता है बॉटल। तो 5 पत्ते तुलसी के लेने हैं या रस ले लेना है 1 चम्मच तुलसी का, और उसके बीच में आधा-पौना चम्मच अदरक का रस डालना है। गर्मी बॉडी की तासीर हो तो भी डालना है अदरक, क्योंकि कफ हो गया है, मतलब इसका ये है कि आपको अब गर्म चीज़ देनी ही पड़ेगी तो ही कफ सूखेगा। तो आपको उसमें आधा या पौना चम्मच अदरक का रस डाल लेना है और उसके बाद में 1 चम्मच शहद डाल लेना है। शहद, अदरक का रस और तुलसी के पत्ते,
चौथी चीज़ है गिलोय। गिलोय का अगर रस मिल जाए बाज़ार से तो रस 1 चम्मच डाल दो, रस नहीं मिलता तो 10-20 रुपए की पुड़िया मिल जाएगी। बहुत सारी कंपनियां बनाते हैं, उसको बोलते हैं गिलोय सत्व या अमृता सत्व। ये सत्व लेकर के आप 1/4 चम्मच डाल सकते हैं उसी में। तो आप दोनों में से कोई चीज़ लेकर के, ये 4 चीज़ें जो हो गई, आप इनको मिक्स करके एक मलहम सी बन जाएगी, एक पेस्ट बन जाएगी। उसको उंगली से धीरे धीरे चाटिए। उंगली से चाटना, फटाफट अंदर नहीं गटक जाना है, धीरे धीरे चाटिए। पहले गर्म पानी पीजिए, गला साफ़ करिए, उसके बाद इसको चाटिए। और इसको सुबह ऐसे खाने के बाद चाट लीजिए। इस तरह से शाम को 6 बजे के करीब, 5-6 बजे सूर्यास्त के वक्त तक चाट लीजिए, ताकि वो चाटने के बाद घंटा, 1.5 घंटा, 2 घंटा कुछ ना खाया जाए। गले में थोड़ी लगी रहे और थोड़ी जले। थोड़ा यहाँ पर अदरक जब जाता है तो जलता है थोड़ा, तो उससे क्या होता है, बलगम बिल्कुल। हालांकि अगर आपको खांसी या बलगमी खांसी जो होती है या बलगम का फादी शुरू ही हुआ है, तो आप इस अकेला अदरक भी आप पकड़ के फ्रिज में से निकाल के 1-2 टुकड़ा चबा लेंगे तो गले की इन्फेक्शन नहीं होगी। तो इतना भी करने से हो जाएगा। लेकिन ये जो प्रॉपर मेथड है, इसके साथ साथ आपको विटामिन सी ज़्यादा लेना है। विटामिन सी के लिए विटामिन सी की गोलियां मार्केट से मिल जाती हैं चूसने वाली, वो एक सुबह शाम चूस लें। नहीं तो आप आंवला का प्रयोग, आंवला की कैंडी, आंवला का चूर्ण 1-1 चम्मच सुबह शाम आप खाली पेट या रात को सोते वक्त चूर्ण इसका पानी से फाँक लें आंवले का, तो बड़ी जल्दी ही आप कफ, एलर्जी और ये खांसी आदि से बाहर आ जाएंगे। आज इतना ही, नमस्कार।